हेलो डॉक्टर अवनी, क्या दही खाने से सर्दी जुकाम होता है? नहीं पेरेंट्स, दही खाने से बच्चे को सर्दी जुकाम नहीं होगा क्योंकि दही एक प्रोबायोटिक है। सेहत के लिए अच्छा है, इम्यूनिटी बूस्ट अप करता है। बस ध्यान रखिए कि रूम टेम्परेचर पे रखा हुआ हो और फ्रेश। डॉक्टर, क्या केला खाने से सर्दी जुकाम होता है? नहीं पेरेंट्स, केला खाने से भी सर्दी जुकाम नहीं होता क्योंकि केला सेहत के लिए बहुत ही अच्छा है बिकॉज इट इज रिच इन विटामिन मिनरल्स एंड एंटीऑक्सीडेंट्स। डॉक्टर, मदर के बाल गीले हैं, अगर उस दौरान ब्रेस्ट फीडिंग कराए तो बच्चे को सर्दी जुकाम हो सकता है? नहीं, मम्मी के सिर धोने से या तो गीले बालों से ब्रेस्ट फीडिंग कराने से बच्चे को सर्दी जुकाम नहीं होता, इसका कोई कनेक्शन नहीं है। तो पेरेंट्स, आई होप कि ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन से आपके मिसकंसेप्शंस और मिथ्स दूर हो जाए। होप दिस हेल्प्स।